पत्थर की मूर्ति में इंसान को भगवान दिख गया, पर मुझ जिंदा जीव में सिर्फ शैतान। मंदिर में लड्डू का भोग और बाहर डंडे की मार। अगर आज मेरे आराध्य खुद आ जाते तो क्या उन्हें भी डंडे मारते? ये कैसा धर्म है जज साहब? जब तक दूध दिया मैं माँ थी, दूध सूखते ही मुझे सड़क पर प्लास्टिक खाने के लिए बेसहारा छोड़ दिया। क्या माँ की ममता की भी कोई एक्सपायरी डेट होती है जज साहब? मैंने तुम्हारी नींद के लिए अपनी सारी रातें कुर्बान कर दी और बदले में मुझे सिर्फ कुत्ता होने की गाली और ठोकर मिली। ऑर्डर ऑर्डर! इंसानियत अपनी सारी मर्यादाएं लांघ चुकी है। अब तुम्हारा न्याय कोई इंसान नहीं बल्कि कुदरत का कर्म फल देगा। अदालत बर्खास्त। हमें अनाथ मत कीजिए, हम बेजुबानों की